गाइस, आज के हमारे न्यू ब्लॉग में आपका स्वागत है। और अभी 10:30 बज रहे हैं और हमारे एक हैप्पी कस्टमर आए हैं। भैया क्या नाम है आपका? जी मेरा नाम शरद है। अच्छा, आप कहाँ से आए हो भैया? उत्तर प्रदेश में। बिजनौर से। आपने कौन सी मशीन बाय करी है भैया? ये जैक A2C। तो आपका कैसा एक्सपीरियंस रहा है यहाँ पे? बहुत अच्छा, बढ़िया। अच्छा लगा आपको? आपकी सर्विस कैसे लगी हमारी? बहुत बढ़िया। अच्छा, तो आप फ्यूचर में कुछ बाय करना चाहेंगे यहाँ से? जी जी। ठीक है। और ये हमारे प्रथम भाई हैं। थैंक यू फ्रेंड्स। थैंक यू।